चुप, बिल्कुल चुप। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। अबे साले, इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। सो गाइज़, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, और ऐसे ही और वीडियोस के लिए इस चैनल को कर दो सब्सक्राइब, और साथ में बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस कर देना। और आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।